अगर आप भी इस तरह से कागज़ से बनी हुई फ्लाइंग बर्ड बनाना चाहते हैं, वीडियो को ध्यान से देखना और पूरा देखना। स्टार्ट करते हैं एक पेपर से। इसको इस तरह आपने फोल्ड करना है। बैक साइड से फोल्ड करने के बाद इस तरह से फोल्ड करें, फिर यहाँ से इस तरह से रोल करने के बाद इसे पीछे की तरफ से आपने ऐसे फोल्ड करना है। सिंपल है, दोबारा वीडियो को देखें, अच्छे से बनाकर आप सीख जाएंगे और आखिर में आपकी बर्ड तैयार है।